Good morning, students. How are you? Ready for today's class? Okay, good. So let's wait. The students are joining. So have you all read about the chapter that we have discussed of this Delhi Sultan? Okay, good. So today we are now going to discuss about these Delhi Sultan. Till now we have discussed the various rulers of Delhi. Who were the various rulers of Delhi? Then from where we find out about these Delhi Sultan, these Delhi Sultans from various histories, inscriptions, coins, and from Tariq, we come to know about these Delhi Sultans and about the authors of Tariq. We also discussed ki how they used to advise king on various matters. On we have done example of circle of justice, then for ideal social order, and in ideal social order we have discussed about Razia Sultan. So now moving to the next, today we are going to discuss about the expansion of Delhi Sultanate from garrison town to empire. Clear? Ki how Delhi Sultanate got expanded. Ki earlier Delhi was limited to some cities only, but slowly more areas come under the control of Delhi Sultanate. Yes, Vaibhav, please write in chat box what is the meaning of expansion. So from expansion of Delhi Sultanate. So I'm showing you this image show of the cities, various cities of Delhi. Okay, so this is expansion of Delhi Sultanate from garrison town. So these are various cities of Delhi. So earlier Delhi was, so this is Delhi, it is visible to all of you. So earlier Delhi was limited to this area, but slowly more areas come under the control of Delhi Sultanate. Theek hai, so Delhi kya ban gayi, it become Delhi Sultanate. So these areas that are shown in this map, so these are the areas captured by Sultan Iltutmish. Okay, so these all areas which are shown in this map, so these all the areas which are taken under his control by the Sultan Iltutmish. Then so how this expansion took place. So now we are going to discuss. So first we will discuss about these hinterland and garrison town, because in the expansion what is written, from garrison town to empire. Okay, ki earlier Delhi Sultanate was limited to garrison town and empire ka meaning to hum sabko pata hi hai. Theek hai, ki when the king who rules over an area, if it is small then it is his kingdom, if the area is large then it is empire. Okay, expansion meaning is clear, ki earlier Delhi was limited to some cities only, but slowly its area got expanded, means area jo tha wo bad gaya, uski aur zyada
एरिया लार्ज हो गया, एनलार्ज हो गया, बढ़ोतरी हो गई उसकी, ठीक है। तो दिल्ली सल्तनत जो थी वो एक्सपैंड होनी शुरू हो गई। कहां से एक्सपैंड हुई? फ्रॉम गैरिसन टाउन टू एम्पायर। अब व्हाट इज गैरिसन टाउन? एम्पायर का मीनिंग तो क्लियर है हमें, ठीक है। एंड गैरिसन टाउन इज ए फोर्टिफाइड सेटलमेंट विद सोल्जर्स, ठीक है, कि एक सेटलमेंट बनाई हुई है, ठीक है। दिस इज लाइक ऑल फोर्टिफाइड सेटलमेंट, यहाँ सभी फोर्ट्स बनाए हुए हैं सभी साइड्स पे, एंड ऑल द सोल्जर्स हैज बीन सेटल, ठीक है, कि यहाँ पे हर साइड पे किला बंद जैसे किया, किला बनाया हुआ है, ठीक है, फोर्टिफिकेशन फोर्ट बनाया हुआ है, एंड सोल्जर्स हैज बीन अपॉइंटेड, सो इट इज अ फोर्टिफाइड सेटलमेंट ऑफ सोल्जर्स, ठीक है। सो इन अर्ली 13th सेंचुरी द कंट्रोल ऑफ दिल्ली सुल्तान इट went beyond the 45 towns occupied by garrisons. तो garrisons जो कि यहाँ पे army military होती थी, तो वही यहाँ पे इन town के ऊपर उन्हीं का ही control होता था। तो धीरे धीरे जो दिल्ली सल्तनत थी, तो earlier तो पहले तो उसने इन्हीं 45 towns के ऊपर अपनी जो control था वो रखा। Then Sultan seldom controlled the hinterland of cities. कि जो सुल्तान होते थे, so these are supposed कि this is hinterland, sorry, this is garrison town, है ना? So this is garrison town, fortified settlement. तो ये किसके control में था? King के control में, ठीक है, जो दिल्ली का सुल्तान था, तो ये सुल्तान के control में था। और what is hinterland? Because hinterland were not under the control of Sultan. Hinterland were lands adjacent to a city or port. कि ये एक सिटी है, कोई भी सिटी है, तो सिटी के साथ में जो भी आउटर एरिया लग रहा है, ठीक है, that supply goods and services, जो कि goods और services supply करती है, ठीक है। Suppose this is a garrison town in a city, ठीक है, ये garrison town है, और इसके जो आसपास का इलाका है, ठीक है, आसपास का इलाका है, वेयर द एग्रीकल्चर इज बीइंग डन, अदर क्राफ्टमैन, ट्रेडर्स, ऑल दे आर लिविंग देयर, ठीक है, सो दैट एरिया, सो दिस इज हिंटरलैंड, ठीक है, तो दिस इज हिंटरलैंड विच इज नॉट अंडर द कंट्रोल ऑफ सुल्तान, क्लियर। सो दिस इज गैरिसन टाउन जो कि फोर्टिफाइड सेटलमेंट है। तो बाकी जो सिटी के आसपास हो सकता है वहां पे मे बी देयर इज एनी नियर पोर्ट या और किसी भी सिटी के पास जो आउटर वाला एरिया हो गया, ठीक है, लैंड एडजेसेंट जो बिल्कुल उसके साथ लैंड है, तो वो लैंड जो है वो हिंटरलैंड है, क्लियर। बोर्ड इज क्लियर टू यू बच्चे? सो दिस इज हिंटरलैंड। So these hinterlands, they were so in garrison town. There is no more supply of various goods because jo supply thi various goods and services ki, it comes from these hinterlands. In hinterlands se aati thi, theek hai. To isiliye jo sultan tha, he has to depend on these hinterland for the supply of various goods and services. To kai baar to wo he want to control these hinterlands. In hinterland पे भी control करना चाहता था, उनको plunder लूटता भी था, ठीक है, और बाकी चीजों के लिए भी इसके ऊपर depend करना पड़ता था, ठीक है। Then controlling garrison town in distant Bengal. अब जैसे यहां पर तो यहाँ पे गैरिसन टाउन है, ठीक है, फिर उसने किसी दूसरे गैरिसन टाउन के ऊपर कंट्रोल कर लिया, ठीक है, किसी दूसरे गैरिसन टाउन के ऊपर कंट्रोल कर लिया, फिर किसी और जो दूर में, जैसे यहाँ पे बंगाल है, ठीक है, तो जो बंगाल में गैरिसन टाउन बना हुआ है, तो यहाँ पे कंट्रोल करने के लिए उसको ज्यादा आर्मी चाहिए, ज्यादा रिसोर्सेज चाहिए, जो आर्मी है, सोल्जर्स है, उनकी सैलरीज वगैरह बहुत कुछ चीजें हो गई, ठीक है। तो इट वॉज कंट्रोल टू गैरिसन टाउन इन डिस्टेंट बंगाल एंड सिंध, ठीक है, एक तो बंगाल और दूसरी साइड हम मान लेते हैं सिंध का एरिया, ठीक है। तो सिंध के एरियाज में जो गैरिसन टाउन बने हुए थे
उनको कंट्रोल करना बहुत मुश्किल हो गया था, और उसके लिए रीजन कई बार बहुत जो वेदर कंडीशंस हैं वो भी बुरी हो सकती थी, ठीक है, क्योंकि जो सोल्जर्स थे उनको जो फूड उनकी सारी सप्लाई वो भी करनी जरूरी है, ठीक है, वो एक जगह से दूसरी जगह जा रहे हैं, तो ऑल द अरेंजमेंट्स दे हैव टू डू, सारी अरेंजमेंट्स भी करनी है. सो दिस वाज समथिंग डिफिकल्ट फॉर द दिल्ली सुल्तान. रिबेलियन, वॉर, इवन बैड वेदर, ठीक है, जो कई बार यहाँ गैरिसन टाउन में अगर कोई किसी टाइम जो यहाँ की मिलिट्री है वहां का लीडर है उसके पास ज्यादा पावर आ गई तो वो भी आगे रिबेलियन कर सकता था सुल्तान के अगेंस्ट, ठीक है, वो भी रिबेलियन कर सकता था. सो दिस दिल्ली अथॉरिटी वॉज ऑल्सो चैलेंज बाय मंगोल इन्वेजन, और दूसरी तरफ अफगानिस्तान से मंगोल इन्वेजन्स भी आते थे, ठीक है, अगेन आई एम शेयरिंग. सो दीज आर द सिटीज, ठीक है, जैसे यहाँ पे ये डिफरेंट सिटीज हैं विच आर अंडर द कंट्रोल ऑफ दिल्ली सल्तनत, ठीक है, जो दिल्ली सल्तनत के अंडर कंट्रोल हैं. सो लाइक दिस इज गैरिसन टाउन, ठीक है, वन दिस इज गैरिसन टाउन इन सिंध, जो सिंध में गैरिसन टाउन है, दिस इज गैरिसन टाउन इन बंगाल. तो इतनी दूर के जो एरियाज हैं वहां तक पहले तो उसका कंट्रोल करना बहुत मुश्किल हो जाता था. इट वॉज वेरी कंट्रोल टू डिफिकल्ट टू कंट्रोल दीज एट डिस्टेंट प्लेसेस, इतनी दूर दूर तक, यहाँ दिल्ली से इतनी दूर दूर तक कंट्रोल कर पाना बहुत मुश्किल था, क्लियर. और ऊपर से इन्वेजन, अगर यहाँ पे जैसे इधर अफगानिस्तान का सारा इलाका है तो इधर अफगानिस्तान से मंगोल इन्वेजन, तो जो मंगोल यहाँ पे मंगोल रूलर्स थे, ठीक है, तो उन मंगोल रूलर्स का भी इन्वेजन यहाँ, वो भी इधर अटैक कर रहे थे, ठीक है, वो भी अटैक कर रहे थे दिल्ली में, तो इसको भी देखना था. तो दीज ऑल वर द चैलेंजेस, ठीक है. सो ये चैलेंज थे दिल्ली सल्तनत, जो सुल्तान से उस टाइम पे रूलर्स उनके सामने. एंड समटाइम्स गवर्नर्स, अब जैसे यहाँ पे डिफरेंट इसकी ये डिफरेंट सेटलमेंट्स हैं, तो कई बार यहाँ के जो गवर्नर्स हैं, जहाँ पे जो उस वहाँ पे गैरिसन टाउन है, उस गैरिसन टाउन का जो कि वहाँ पे चीफ अपॉइंट किया हुआ है, तो वो चीफ भी कई बार इस दिल्ली सल्तनत के अगेंस्ट जो थे रिबेलियन कर देते थे, क्लियर. सो सुल्तान बियरली सर्वाइव दीज चैलेंजेस, ये सारे चैलेंजेस सुल्तान के सामने आ रहे थे. सो इट कंसोलिडेशन अकर्ड, लेकिन धीरे धीरे जो सुल्तान ने अपनी, हम कह रहे हैं ना कि एक्सपेंशन करनी स्टार्ट की, तो जो एक्सपेंशन थी ये स्टार्ट हुई ड्यूरिंग द रेन ऑफ ग्यासुद्दीन बलबन एंड अलाउद्दीन खलजी मोहम्मद तुगलक, जैसे कि यहाँ पे हमने डिफरेंट रूलर्स किए थे, ठीक है. तो डिफरेंट रूलर्स में, यस, तो यहाँ पे डिफरेंट रूलर्स में सबसे पहले ये ग्यासुद्दीन बलबन, ठीक है, तो ये ग्यासुद्दीन बलबन, इसने इसके थोड़ा सा इसके रेन में भी, इसके रूल में, रेन मतलब रूल, जब उसका रूल चल रहा था, ठीक है, तो ग्यासुद्दीन बलबन के रूल के टाइम में भी थोड़ी सी उसने और सिटीज को अपने कंट्रोल में लिया, ठीक है, फिर अलाउद्दीन खलजी के टाइम में थोड़े और सिटीज को अपने कंट्रोल में लिया, एंड देन मोहम्मद तुगलक, और फिर मोहम्मद तुगलक के रेन में थोड़े और सिटीज को अपने कंट्रोल में ले लिया. सो स्लोली इस तरह जो दिल्ली सल्तनत थी उसकी एक्सपेंशन स्टार्ट हुई, ठीक है. सो आई होप टिल दिस इज क्लियर टू एवरीवन कि हाउ सुल्तान ही वाज कंट्रोलिंग द गैरिसन एंड इट वाज वेरी डिफिकल्ट फॉर हिम टू कंट्रोल द डिस्टेंट गैरिसन टाउन्स एट फार ऑफ places, and there were some other challenges also to Sultan from various governors also. ठीक है, so I hope this for till this the all the points are clear. So now moving to next, the first, तो लेकिन जो सुल्तान के campaigns थे, ठीक है, campaigns मतलब कि वो जो attack करना, कि मैं यहाँ पे attack करूँ और उसको area को अपने under में ले लूँ, तो ये जो उसके कंपेन्स थे ये कंटिन्यू ही रहते थे, चलते रहते थे. तो पहली तरह के जो उसके कंपेन थे वो थे इंटरनल फ्रंटियर. अब इंटरनल फ्रंटियर के कैसे हो गए, दे एम्ड एट कंसोलिडेटिंग द हिंटरलैंड्स ऑफ गैरिसन टाउन,
पहले उसने क्या एम किया? पहला उसका एम था कि जो हिंटरलैंड्स हैं, जो गैरिसन टाउन के आसपास के हिंटरलैंड्स हैं, पहले उन पे कब्जा किया जाए, ठीक है, पहले उनको अपने कंट्रोल में लिया जाए। तो यहां पे भी इन हिंटरलैंड्स को भी क्या बना दिया गया, ठीक है, इन हिंटरलैंड्स को भी गैरिसन टाउन बना दिया गया। इनको कैसे हम गैरिसन टाउन बना के अपने साथ ऐड कर ले, ठीक है, ऐसे पहले उन्हें कोशिश की। ये था इंटरनल फ्रंटियर, ठीक है, इंटरनल। तो कैसे उन्होंने सबसे पहले कि पहले इंटरनल, उन्होंने कहा कि पहले हम इंटरनल जो है वो अपनी कंसोलिडेट करते हैं सल्तनत को, कि पहले हम पास पास के इलाकों पर कंट्रोल करते हैं, ठीक है। सो दे कंसोलिडेटिंग एम्ड एट द हिंटरलैंड्स ऑफ गैरिसन टाउन, गैरिसन टाउन के हिंटरलैंड पे कब्जा किया, ठीक है। एंड ड्यूरिंग दीज कैंपेन्स फॉरेस्ट वर क्लियर्ड इन गंगा यमुना दुआब। तो उस टाइम पे जो गंगा यमुना उस टाइम पे उनके पास थी, ठीक है, यमुना रिवर आपको पता है दिल्ली के साथ ही, दिल्ली में है रिवर, इट फ्लोज इन दिल्ली। तो पहले जो गंगा यमुना रिवर के जो बीच वाला एरिया था, वहां पे उन्होंने जो फॉरेस्ट थे, दे क्लियर दोज फॉरेस्ट, उन फॉरेस्ट को क्लियर करके वहां की जो लैंड थी उनको पीजेंट्स को दिया, जो वहां पे हंटर गैदरर्स थे, जो वहां पे पेस्ट्रोलिस्ट थे, ठीक है, जो वहां पे अपने पशुओं को चराते थे, उन सबको वहां से निकाल दिया और पीजेंट्स को बोला कि नाउ यू कैन डू एग्रीकल्चर हियर, कि अब यहाँ पे आप एग्रीकल्चर करो, ठीक है। सो इस तरह यहाँ पे उन्हें नए फोर्ट्रेस बनाए, ठीक है, नए किले बनाए, नए गैरिसन टाउन बनाए, ठीक है, और इस तरह नाउ दे एस्टैब्लिश्ड दीज फोर्ट्रेसेस गैरिसन टाउन्स टू प्रोटेक्ट ट्रेड रूट, ताकि वो जो भी सप्लाई आ रही थी इनको, तो उस पर वो अपना कंट्रोल है कर सके, उसको प्रोटेक्ट कर सके, एंड टू प्रमोट रीजनल ट्रेड, और उनका और ज्यादा जो ट्रेड है वो प्रमोट, जैसे यहाँ का, ठीक है, जो यहाँ पे आसपास हिंटरलैंड थी उसको भी उन्होंने और साथ में मिला लिया, ठीक है। तो इस तरह उन्होंने धीरे धीरे अपना जो कंट्रोल था करना स्टार्ट कर दिया, ठीक है। जैसे ये गैरिसन टाउन है, है ना, ये गैरिसन टाउन है, ये यहाँ की हिंटरलैंड है, तो इसको भी उन्होंने साथ में पहले कंट्रोल करना स्टार्ट कर दिया। फर्स्ट दे एम्ड लाइक दिस, ठीक है। सेकेंड एक्सपेंशन, अब ये तो कौन सा हो गया हमारा, इंटरनल फ्रंटियर, कि पहले वो अपने इंटरनल फ्रंटियर, दे आर फोकसिंग ऑन कंट्रोलिंग द हिंटरलैंड, पहले वो हिंटरलैंड को कंसोलिडेट कर रहे हैं। नाउ नेक्स्ट देन Yes, so second expansion occurred along the external frontier of Sultanate. Second, इसमें एक तो ये उनकी expansion का one set दिए था, second था external frontier, ठीक है। अब external frontier की ये तो हो गया कि internally वो आसपास में ज्यादा कोशिश कर रहे हैं, then externally क्या कर रहे हैं, मिलिट्री एक्सपेडिशंस इनटू सदरन इंडिया, ठीक है। जैसे हमने कहा था कि सदरन इंडिया, ठीक है, लाइक दिस, इफ इट इज इंडिया, ठीक है, रफली मैंने बनाया है, ठीक है। तो ये सदरन इंडिया, यहाँ पे अगर दिल्ली है, ठीक है, अभी हमने मैप में भी देखा, तो पहले वो एक्सपेडिशन सदरन इंडिया यहाँ पे भी उन्होंने भेजे, यहाँ पे मतलब दूर पास पास वाले नहीं, पहले सिर्फ पास पास के हिंटरलैंड्स पे भी स्टार्टिंग कंट्रोल, देन मिलिट्री एक्सपेडिशंस, एक्सपेडिशंस होता है कि हमने अटैक करने के लिए पूरी तैयारी के साथ हम ट्रेवल कर रहे हैं, ठीक है। तो वो मिलिट्री एक्सपेडिशंस उन्होंने प्रिपेयर की इनटू सदरन इंडिया ड्यूरिंग द रेन ऑफ अलाउद्दीन खलजी, और अलाउद्दीन खलजी के टाइम पीरियड में ये उन्होंने स्टार्ट की, फिर मोहम्मद तुगलक के रेन में, ठीक है, और जो सल्तनत की आर्मीज होती थी इंटरनल फ्रंटियर में, क्या आ गया हमारा, कंट्रोलिंग द हिंटरलैंड्स, ठीक है, कंट्रोलिंग हिंटरलैंड्स, ये आ गया हमारा इंटरनल फ्रंटियर में। उसके बाद एक्सटर्नल फ्रंटियर में क्या हम आ गया हमारा, मिलिट्री जो एक्सपेडिशंस थी, एक्सपेडिशंस अभी हमने बताया कि जो अटैक करने के लिए हम पूरी तैयारी के साथ जा रहे हैं किसी दूसरी स्पेस पे, ठीक है, मिलिट्री एक्सपेडिशंस थी एक्सटर्नल फ्रंटियर में।
ठीक है। अब जब इन कंपेन्स, जब यहाँ पे वो मिलिट्री, जैसे यहाँ से उन्होंने प्रॉपर तैयारी के साथ मिलिट्री एक्सपेडिशन स्टार्ट की यहाँ दूर बंगाल तक, ठीक है, जैसे यहाँ से मिलिट्री स्टार्ट की सदर्न इंडिया में, यहाँ से पूरी बंगाल तक, तो मतलब जब दूर दूर तक मिलिट्री एक्सपेडिशन स्टार्ट हो रही है, सो उसमें जब वो वहां पे अटैक किया तो वहां से जो भी एलिफेंट, हॉर्सेस, स्लेव्स, पर्संस को भी अपना स्लेव बना लिया, और फिर उनको जो वहां पे प्रीशियस मेटल्स मिली उनको भी अपने कंट्रोल में ले लिया, ठीक है। तो इस तरह ड्यूरिंग द रेन ऑफ मोहम्मद तुगलक, ठीक है, जो मोहम्मद तुगलक का रेन था, जैसे यहाँ पे, ठीक है, फर्स्ट अर्लियर दीज सिटीज ये इल्तुतमिश के टाइम में थे, ठीक है, लेकिन मोहम्मद बिन तुगलक के टाइम पीरियड में यहाँ दिल्ली से उसने एक्सपेडिशंस कहाँ कहाँ भेजी, ठीक है, लाइक दिल्ली, सो दिल्ली से उसने इधर सदरन जो था रीजन, सदरन रीजन में बहुत सारी प्लेसेस पे, बहुत अलग अलग एरियाज, ठीक है, यहाँ पे आपको दिख रहे हैं, यहाँ अलग अलग एरियाज में उसने एक्सपेडिशंस करी। तो 150 years after somewhat humble beginnings, तो पहले धीरे धीरे बिगनिंग हुई, ठीक है, फिर धीरे धीरे द आर्मीज ऑफ दिल्ली सल्तनत मार्च अक्रॉस लार्ज पार्ट ऑफ द सब कॉन्टिनेंट, तो धीरे धीरे पूरा ये हमारा जो सब कॉन्टिनेंट है इसके बहुत सारे पार्ट्स पे जो इसकी आर्मीज थी वो आगे पहुंच गई थी, ठीक है, दे हैव मार्च्ड अक्रॉस and they have defeated the rival armies and seized the cities, aur jahan pe jo bhi yahan pe armies thi, theek hai, un armies ko unhone hara diya aur wahan par unki jo thi territory uske upar apna control establish kar liya. So ab yahan pe control establish karne ke baad what they did, yahan pe control establish kar liya uske baad kya kiya unhone, they started collecting taxes, तो यहां से उन्होंने टैक्स भी कलेक्ट करना शुरू कर दिया, from peasantry, जो यहां के peasant से, उनसे भी टैक्स कलेक्ट करना शुरू कर दिया, but how complete effective, तो ताकि अब इतनी बड़ी टेरिटरी है, जैसे हम पहले बात की कि यहां से दिल्ली से इतनी दूर तक जो कंट्रोल था वो करना इट वॉज वेरी डिफिकल्ट, ठीक है, सो उन्होंने यहाँ पे पहले कंट्रोल किया, टैक्सेस कलेक्ट करना भी शुरू कर दिया, ठीक है, जो कि पिंस, और उसके बदले में वहां पे जैसे जो भी अगर किसी का कुछ डिस्प्यूट होता था तो वो जस्टिस भी करते थे, डिसीजन भी देते थे, ठीक है, वी विल डू जस्टिस इन अगेंस्ट द लैंड रेवेन्यू दैट यू आर गिविंग, ठीक है। तो इस तरह जो दिल्ली थी एक्सपेंड हुई, उन्होंने टैक्सेस कलेक्ट करने शुरू कर दिया और साथ ही साथ जस्टिस लोगों का करना भी स्टार्ट कर दिया। देन दे ऑल्सो, अब ये देखो वहां पे दे ऑल्सो गेट कंस्ट्रक्टेड मेनी बिल्डिंग्स, ठीक है, बहुत सारी बिल्डिंग्स भी उन्होंने बनवाई, जैसे यहाँ फर्स्ट कुवातुल इस्लाम मॉस्क्यू है, ठीक है, यहाँ पे अब ये कुवातुल इस्लाम मॉस्क्यू जो कि मिनरेट बिल्ड ड्यूरिंग द लास्ट डिकेड ऑफ 12th century, जो कि 12th century के लास्ट डिकेड में बनाई गई थी, तो ये कॉन्ग्रीगेशनल मॉस्क्यू थी। कॉन्ग्रीगेशनल क्या होता है, कॉन्ग्रीगेशनल होते हैं कि ऑन एवरी फ्राइडे, ठीक है, जो फ्राइडे को सारे मुस्लिम्स गैदर करते हैं एंड दे डू द प्रेयर ऑफरिंग्स, उसको हम कहते हैं कॉन्ग्रीगेशनल, क्लियर। उसके बाद ये था फर्स्ट सिटी, जैसे हमने कहा कि उन्होंने बहुत सारे ओल्ड सिटीज बनाए, कुन्ना ओल्ड सिटी था जो कि दिल्ली सुल्तान ने बनाया था, ठीक है, इस ओल्ड सिटी दिल्ली में ये मॉस्क्यू बनाई गई, ठीक है, मॉस्क्यू, फिर इसके साथ यहाँ पे ये कुतुब मीनार, इसके बारे में पता ही आपको, ठीक है, कुतुब मीनार इट वॉज बिल्ट बाय 3 सुल्तान, कुतुबुद्दीन ऐबक ने इसको स्टार्ट की थी, लेकिन ये कंप्लीट की गई थी इल्तुतमिश और फिरोज शाह तुगलक के द्वारा, ठीक है। सो दीज, इस तरह की उन्होंने, जैसे हमने पिछले चैप्टर में किया था कि द किंग्स दे गॉट बिल्ट वेरियस टेम्पल्स, बहुत सारे टेम्पल्स उन्होंने बनवाने स्टार्ट कर दिए थे, इन द सेम वे नाउ दीज सुल्तान्स दे गोट कंस्ट्रक्टेड मेनी मॉस्क्यूज, उन्होंने बहुत सारी मॉस्क्यूज बनवानी जो थी वो स्टार्ट की, ठीक है। एक ये मॉस्क्यू, मॉस्क्यू क्या होता है, मॉस्क्यू एक मस्जिद जिसको हम कहते हैं, जहाँ की मुस्लिम जो है दे ऑफर देयर प्रेयर, जैसे मंदिर में प्रीस्ट होता है, ठीक है, उसी तरह यहाँ पे उनका लीडर होता है इमाम, ठीक है,
यहाँ पे इमाम होता है जो कि वहां पे हम कहते हैं कि वो सारी रिचुअल्स को परफॉर्म करवाता है, और जो स्पीच होता है सरमन होता है रिलीजियस स्पीच, ठीक है, जो भी रिलीजियस वर्डिंग बोली जाती है तो वो सारी रिलीजियस वर्डिंग्स भी बोलता है, ठीक है। तो यहाँ मॉस्क्यू में जो मुस्लिम्स हैं वो अपनी प्रेयर्स बोलते हैं, ठीक है। जैसे हमने कॉन्ग्रीगेशनल डिस्कस किया, तो कॉन्ग्रीगेशनल कि जो मेंबर्स ऑफ कॉन्ग्रीगेशन, जो यहाँ पे जो कॉन्ग्रीगेशन फ्राइडे को ही यहाँ पे जो भी ऑफरिंग्स या प्रेयर्स होती थी, ठीक है, ड्यूरिंग द फ्राइडे प्रेयर, तो वो यहाँ पे जो लीडर था इमाम वो डिलीवर्स द सरमन। तो वो अपनी जो सरमन होता है रिलीजियस, कुछ भी हम कहते हैं ना कि हम सतगुरु के पास जा रहे हैं, वहां से उनकी अच्छी अच्छी बातें सुनेंगे, ठीक है। तो लाइक दिस दे डिलीवर द सरमन्स। तो ड्यूरिंग प्रेयर, अब जो मुस्लिम्स थे वो मक्का को फेस करते थे, ठीक है, देयर फेस वॉज टुवर्ड्स वेस्ट। अब वेस्ट क्यों? क्योंकि अगर यहाँ पे देखें तो अरेबिया में मक्का है और वो हमारे कंट्री के वेस्ट में पड़ता है, ठीक है। जैसे ये इंडिया है तो इंडिया के वेस्ट में, तो इस साइड पे अरेबिया है तो वेस्ट की तरफ मुंह करके दे फेस टुवर्ड्स द वेस्ट। तो ये एक बिल्डिंग है जो कि बेगमपुरी मॉस्क्यू है, ये मोहम्मद बिन तुगलक ने बनाई थी, ठीक है, जो कि कौन से एरिया में है, जहां पना, हमने बोला था ना कि उसने नई सिटीज बनाए थे, तो ये भी जहां पना के एरिया में बनाई गई है ये मॉस्क्यू, ठीक है। देन वन मोर मॉस्क्यू इज देयर इन योर बुक दिस। तो इस तरह ये है मौत की मस्जिद, ठीक है, सिकंदर लोदी ही गोट बुल्ट दिस। देन मॉस्क्यू ऑफ जमाली कमाली, ठीक है। तो दीज आर डिफरेंट, दिल्ली सुल्तान दे गॉट बिल्ट सेवरल मॉस्क्यूज इन सिटीज ओवर ऑल द सब कॉन्टिनेंट। तो ये क्यों बनाते थे? दे डेमोन्स्ट्रेटेड देयर क्लेम्स टू प्रोटेक्टर ऑफ इस्लाम एंड मुस्लिम, कि हम इस्लाम और मुस्लिम दोनों को ही प्रोटेक्ट कर रहे हैं, ठीक है। सो दीज मॉस्क्यूज दे हेल्प टू क्रिएट अ सेंस ऑफ कम्युनिटी ऑफ बिलीवर्स। तो इस तरह उन्होंने कि जो भी लोग हैं वो उनको एक्सेप्ट करें, और जो मुस्लिम्स हैं उनका भी उन पे फेथ जो है वो और ज्यादा हो, ठीक है। तो इस तरह ये पूरा इनका अपना एक कोड ऑफ कंडक्ट, पूरा बिलीफ सिस्टम है, ठीक है। जैसे हर रिलीजन का अपना बिलीफ सिस्टम होता है, वैसे ही इनका भी एक अपना बिलीफ सिस्टम है मुस्लिम कम्युनिटी, ठीक है। और वो कहते थे कि ये हमारा जो आइडिया है इसको दोबारा से रीइन्फोर्स करने की देयर इज नीड, बिकॉज अब जो मुस्लिम है वो यहाँ के तो पहले तो यहाँ के रहने वाले थे नहीं, ठीक है, वो कहाँ से आए थे? वो अफगानिस्तान ईरान जो आजकल के एरिया है तो वहां से आए थे, जैसे तुर्किस्तान, ठीक है, तो वहां के एरिया से आए थे, तो इसलिए दे केम फ्रॉम वैरायटी ऑफ बैकग्राउंड्स। तो उन सभी को एक हमारी जो मुस्लिम कम्युनिटी है उसका आइडिया दोबारा से रीइन्फोर्स करवाने के लिए ये सारी मॉस्क्यूज वगैरह उन्होंने बनवाई, ठीक है। सो दिस इज की हाउ द दिल्ली सल्तनत गॉट एक्सपेंडेड, ठीक है, फ्रॉम गैरिसन टाउन टू एम्पायर, टू सेट्स ऑफ फ्रंटियर, फ्रॉम इंटरनल फ्रंटियर इन विच दे फोकस्ड ऑन कंट्रोलिंग हिंटरलैंड्स, देन एक्सटर्नल फ्रंटियर ऑन विच दे फोकस्ड ऑन मिलिट्री एक्सपेडिशंस टू साउथ इंडिया, क्लियर। सो दिस इज द एक्सपेंशन ऑफ दिल्ली सल्तनत फ्रॉम गैरिसन टाउन टू एम्पायर। तो इस तरह दिल्ली सल्तनत जो थी वो एक स्मॉल गैरिसन टाउन से पूरे एम्पायर में एक्सपैंड हो गई, ठीक है। टिल दिस ऑल पॉइंट्स आर क्लियर? यस, इफ देयर इज एनी डाउट सो प्लीज लेट मी नो, देन टुमारो वी विल डिस्कस अबाउट द एडमिनिस्ट्रेशन ऑफ दीज दिल्ली सल्तनत, ठीक है, अंडर खलजीज एंड तुगलक। सो वी विल हैव सम मोर क्लोजर लुक एट their administration. So if the points all that we have discussed, if there is any doubt, please let me know. So like this, garrison town were being made in Delhi Sultanate. So from these garrison town, Delhi Sultanate expanded into a large empire. ठीक है, ओके, सो नाउ प्लीज गो थ्रू ऑल द पॉइंट्स दैट वी हैव डिस्कस टुडे एंड देन टुमारो वी विल डिस्कस कंटिन्यू अबाउट देयर एडमिनिस्ट्रेशन, ओके देन, थैंक यू स्टूडेंट्स।